गाइस, अगर मैं आपसे ये बोलूं कि स्पेस में कोई रहता है तो आप मेरी बात पर विश्वास नहीं करेंगे, लेकिन अगर यही चीज एक्सपर्ट एस्ट्रोनॉट्स बोले तो असल में साल 2003 में स्पेस में गए चाइनीज एस्ट्रोनॉट येंग लेवाई ने ये क्लेम किया था कि उनको अपने स्पेसशिप से मेटलिक नॉकिंग की आवाज आ रही है। बट स्पेस में आवाज ट्रेवल कैसे कर सकती है? असल में देखो, आउटर स्पेस में वैक्यूम होने की वजह से आवाज नहीं आती, लेकिन स्पेसशिप के अंदर क्योंकि आर्टिफिशियल एटमॉस्फेयर को बनाया जाता है तो वहां पर आवाज ट्रेवल कर सकती है। इंटरेस्टिंग बात यह है दोस्तों कि इस क्लेम की दुनिया के सामने आने के बाद नासा और यूरोपियन स्पेस एजेंसी के भी ऑलमोस्ट 80% एस्ट्रोनॉट्स ने इस क्लेम को सपोर्ट करते हुए ये बोला था कि उन्हें भी इस तरीके की आवाज स्पेस में सुनाई दी है। स्ट्रेंजली साल 2003 से 2025 आ चुका है, लेकिन दुनिया भर की बड़ी-बड़ी स्पेस एजेंसी पर यह जवाब नहीं है कि इन तरीके की आवाजें स्पेस में प्रोड्यूस होती कैसे हैं। इन्हीं तरीके की और मिस्ट्रीज जानने के लिए लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।